अस्सलामुअलैकुम, ज़िंदा दिल आने लाहौर। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, बाराने रहमत तमाम लाहौरी जो लाहौर के रहने वाले हैं जनाब, वो इस वक्त बारिश को एंजॉय कर रहे हैं। बाराने रहमत। उम्मीद करता हूँ आप भी खैरियत से होंगे। और कुछ हज़रात जो हैं इस वक्त अपने कामों की तरफ, रिज़्क़ की तलाश में कामों की तरफ रवां दवा होंगे, रास्ते में होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला हम सब का सफ़र आसान बनाए। और कहते हैं कि बारिश में जो दुआ की जाए दुआ कबूल होती है, तो आपने भी आमीन बोलना है साथ साथ। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह ताला तमाम बीमार जितने भी मरीज़ हैं, अल्लाह पाक सब मरीज़ों को, बीमारों को शिफाए कामला अता फ़रमाए। अल्लाह ताला बच्चों के वालिदैन को उनके सरों पे सलामत रखे और वालिदैन के लिए उनके बच्चों को उनकी आँखों की ठंडक बनाए रखे। आमीन। दुआ करता हूँ जो इस वक्त मेरी वीडियो देख रहे हैं, अल्लाह पाक तमाम मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर अक़दस की बाअदब हाज़िर नसीब फरमाए। और अल्लाह पाक अपने घर की ज़ियारत नसीब फरमाए हज की सूरत में। आमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। बारिश के बारे में हमने बड़ों से सुना है, किताबों में पढ़ा है कि अल्लाह पाक बारिश उस वक्त बरसाता है जब अल्लाह पाक खुश होता है अपने बंदे से। दूसरी बात, अल्लाह पाक जब इंसान के घर में मेहमान भेजता है तो अल्लाह पाक उससे भी खुश होता है। सबसे ज़्यादा अल्लाह पाक उस वक्त खुश होता है जब अल्लाह ताला बेटी की रहमत से नवाजता है। नो डाउट जी, बेटियां तो रहमतें होती हैं। और अल्लाह से दुआ है अल्लाह पाक हमारी बेटियों बहनों के नेक नसीब करे, उनके नेक असबाब बनाए। और जिनकी शादियां हो चुकी हैं अल्लाह ताला उनको अपने घरों में खुशो खुरम आबाद रखे। जिनके यहाँ औलाद नहीं है, अल्लाह पाक इस बारिश के कतरों के सदके, अल्लाह पाक अपनी रहमत के सदके, अल्लाह पाक ये जितने कतरे गिर रहे हैं इनसे 2 गुना क्या करोड़ गुना ज़्यादा दुआओं के सदके अल्लाह ताला जिनके यहाँ औलाद नहीं है उनको नेक सालिया और नौरीना औलाद अता फरमाए। ये जी हमारे कासिम भाई हैं, ये अक्सर टाइम पे आते हैं लेकिन आज लेट हो गए हैं। इनका शेड्यूल है टाइम पे आना, लेकिन आज ये लेट हो गए हैं। इस वक्त जहां मैं खड़ा हूं जी, ये है करतबा चौक, जो कि ज़िंदा दिलों के शहर लाहौर में है। जिन्हें लाहौर नहीं देखा जमिया ही नहीं। और मेरा ख़्याल है कि पूरी दुनिया में अगर देखा जाए तो लाहौर जो है अपने शहर के लिहाज से मशहूर शहर है जनाब। यहाँ पे नो डाउट जी ज़िंदा दिल के लोग रहते हैं और मेहमान नवाज ज़रूर रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। करतबा चौक लाहौर का मशहूर शहर में जो है चौक है। ये सामने देख रहे हैं जी आप शेज़ान बेकर्स है। उसके अलावा देखें नहीं सामने करतबा चौक और ये बाराने रहमत। ये जितने बारिश के कतरे गिर रहे हैं, मेरी दुआ है जो ये मेरे भाई बहन जो इस वक्त वीडियो देख रहे हैं, अल्लाह ताला इनकी इतनी ही खुशियाँ अता फरमाए जितने इस वक्त बारिश के कतरे गिर रहे हैं। अल्लाह पाक हमारी ज़िंदगियों में आसानी अता फरमाए। आमीन। मेरे व्यूअर्स, ज़िंदगी जहद मुसलसल का नाम है, हिम्मत ना हारने का नाम ज़िंदगी है। बिना खसारे फ़ायदा समझ नहीं आता। मेरे व्यूअर्स, बिना खसारे फ़ायदा समझ नहीं आता। ये मेरा एनालिसिस है और मुझे उम्मीद है ये मेरा एनालिसिस आपको पसंद आया होगा। कि आप कहें कि कोई चीज़ हासिल हो जाए और ख़सारा भी ना हो, ये मुमकिन नहीं है। आपकी मेहनत, आपके वक्त का, आपके पैसे का खसारा होगा तो आप चीज़ को हासिल कर पाएंगे। ये जी हमारे शहजाद साहब हैं, हमारे मोस्ट सीनियर भाई। ये पंक्चुअल बंदे हैं, लेकिन बाराने रहमत है तो आज थोड़ा सा लेट हो गए हैं।
शहजाद भाई अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बराने रहमत है जी माशाल्लाह। शहजाद भाई आप अभी कल जिक्र कर रहे थे गिलानी भाई बारिश नहीं हो रही, हो गई है जी बारिश? अच्छा, ये भाईजान का भी चैनल है शहजाद अहमद के नाम से, इसको भी आपने सब्सक्राइब करना है, बड़े अच्छे व्लॉग्स बनाते हैं ये। आज से 6 माह पहले जब बारिश होती थी तो लाहौर की सड़कों पे पानी खड़ा होता था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब अवासा ने जो है अच्छे इक़दाम किए हैं, जिसकी वजह से अब लाहौर की सड़कों पे पानी खड़ा नज़र नहीं आता। मेरे व्यूअर्स, अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में कोई भी प्रोडक्ट चाहिए हो, कोई भी प्रोडक्ट परचेज़ करनी हो, किसी प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए हो, प्रोडक्टिव और इन्फॉर्मेटिव व्लॉग्स के लिए आप मेरा चैनल रिव्यू करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको घर बैठे बहुत सी रहनुमाई मिलेगी और आप घर बैठे चीज़ें बआसानी प्रोडक्ट परचेज़ कर पाएंगे और ऑनलाइन भी आप परचेज़ कर लेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम जी, माशाल्लाह। नबील भाई कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। नबील भाई क्या बता रहे हैं जी, आज माशाल्लाह बराने रहमत है, बारिश आज माशाल्लाह बहुत ज़ोरदार से हुई है बारिश, माशाल्लाह माशाल्लाह जी। ये नबील भाई जो है ना, ये बड़े प्यारे हैं और क्यूट हैं ये, और माशाल्लाह हर वक्त मुस्कुराते रहते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला मेरी इनके लिए सबके लिए आसानियाँ अता फरमा दे। और नबील भाई आप माशाल्लाह कितना अर्सा से यहाँ पे मार्केट में काम कर रहे हैं? तकरीबन यहाँ पे 4-5 साल हो गए। चलें जी, माशाल्लाह नबील भाई को 4-5 साल हो गए हैं और ये अब्दुल्ला भी होते हैं, बड़े ही प्यारे भाई हैं और बड़े मेहनती हैं माशाल्लाह। और बेशक जी अल्लाह ताला मेहनत का अजर देता है और बेशक हर चीज़ का अजर अल्लाह के पास ही है जनाब। तो नबील भाई माशाल्लाह अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे, अल्लाह ब्लेस यू, थैंक यू। जी अस्सलाम वालेकुम। आमिर भाई कैसे हैं? सब खैरियत है माशाल्लाह। ये जी हमारे बड़े ही प्यारे और क्यूट भाई हैं आमिर भाई, और दिलों को जीतते हैं जी। ये बड़ा अच्छा माशाल्लाह मुस्कुराते, देख रहे हैं आप, इनकी स्माइल देखें आप, इनकी स्माइल के लिए ना एक अच्छा सा कमेंट करना है आपने। और नबील भाई माशाल्लाह, आमिर भाई बताएं मौसम कैसा है आज? अच्छा मौसम है, अल्लाह की रहमत है जी। देखिए जी आमिर भाई, हमें तो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए बेशक, और ये बाराने रहमत है जी। और बड़े प्यारे भाई हैं। आपको कितना अर्सा हो गया माशाल्लाह मार्केट में? देखें जी भाईजान कह रहे हैं मुझे अब जो है ना 6ठा महीना शुरू हो गया मार्केट में, और अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला इनके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए आसानी अता फरमाए। जज़ाकल्लाह जी, थैंक यू। मेरे व्यूअर्स, मुझे बताना आप इस वक्त किस कंट्री से, किस शहर से मेरी वीडियो देख रहे हैं, और आपने कमेंट करना है कि आपके इलाका में, शहर में इस वक्त बारिश हो रही है कि नहीं हो रही। कुछ लोग तो बारिश को एंजॉय कर रहे हैं जी। अच्छा जी, मैं आपको बता देता हूँ, ये करतबा चौक है और इसके बिल्कुल ऑपोजिट देख रहे हैं आप, वो ऑपोजिट रोड जो है वो चुबुर्जी की तरफ जाती है जनाब। और इसके करतबा चौक से फ़िरोज़पुर रोड शुरू होती है। इसकी बैक साइड पे अगर आप जाते हैं तो लिटन रोड आ जाएगी। इसके ऑपोजिट जाएंगे तो फ़िरोज़पुर रोड जो कि इंडिया के तक है, इंडिया में भी फ़िरोज़पुर रोड है जो कि जिसके साथ कनेक्ट करती है। इसके अलावा अगर लिटन रोड से आ रहे हैं तो अगर हम इधर से लेफ़्ट हो जाएंगे तो जेल रोड आ जाएगा। इसी तरह करतबा चौक में आप देख रहे हैं, आप लेफ़्ट होंगे तो सामने टेंपल रोड है जो कि मॉडल टाउन चेयरिंग क्रॉस से लिंक करती है। मॉडल टाउन इसके माल रोड चेयरिंग क्रॉस से लिंक करती है। इसके अलावा ये जो रोड देख रहे हैं सामने, ये सीधी जो है गंगाराम हॉस्पिटल की तरफ जाती है। और ये जी हमारे अली शुजा भाई हैं, बड़े ही प्यार वाले, इनका निक नेम है जी चीकू, जो कि इनकी दादों ने नाम इनका रखा था। अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए। और नो डाउट ये चीकू की तरह बड़े प्यारे हैं, शहजादे भाई हैं, बब्बर शेर हैं ये। चीकू भाई जिंदाबाद। अली शुजा भाई, अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? वालेकुम सलाम। चीकू भाई व्यूअर्स को
चीकू भाई व्यूअर्स को क्या पैगाम देंगे? बारिश है माशाल्लाह, जबरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बड़ा करम, माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह पाक की रहमत है। हाँ जी, रहमत रहे, आमीन रहमत ना आमीन। इनका नाम है अली शुजा, इनको प्यार से चीकू कहते हैं और बड़ा ही प्यारा नाम है, नो डाउट बब्बर शेर भाई हैं हमारे ये, और हमारे मोस्ट सीनियर भाई हैं ये। अगर हमने काम सीखा तो इन भाइयों से सीखा अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा खराब हुआ और अभी भी इनसे काम सीख रहे हैं। है, बापू नहीं मेरा खराब हुआ। अच्छा जी। वाल मेरे देख लो, वाल मेरे सूखे थे, हाँ जी, देख लें जी, पफ खराब हुआ। देखे नहीं, अली भाई कह रहे हैं कि वाल मेरे सूखे ने तो मेरा पफ भी खराब नहीं होया। जिंदाबाद जी, जिंदा दिलाने लाहौर। जिन्हें लाहौर नहीं देखा जमया ही नहीं। देखें जी, बाराने रहमत है और हज की दरख्वास्तें भी जमा हो रही हैं। सुना है कि आज या कल हज की जो है वो दरख्वास्तों का, एप्लीकेशंस का सबमिशन का जो है ना, वो आज लास्ट डे है या कल लास्ट डे है। तो दुआ है जिन्होंने दुआ की है अल्लाह के घर जाने की हज की सूरत में, तो अल्लाह ताला उनकी दुआएं कबूल फरमाए, हमें आपको बार बार बाअदब हाजिर नसीब फरमाए और हमारी आने वाली नस्लों को बाअदब हाजिर नसीब फरमाए, आमीन। अल्लाह पाक, बारिश हो रही है, जिन लोगों के पास अपना घर नहीं है उनको अपनी छत अता फरमा, आमीन सुमा आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरे व्यूअर्स, आपने अल्हम्दुलिल्लाह बाराने रहमत घर बैठे इंजॉय की, और अपना और अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, खुश रहा करो, घर से टोरी जाना है, ज़िंदगी चलियो चली दा मेला जनाब। जिन्ने खुश रहोगे, हंसते वसदे रहोगे, अल्लाह पाक तुहानू सलामत रखे। अपना और अपने पेरेंट्स का ख्याल रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।